nggak bisa Pak? Hah? Kalau If you ride with me, you gotta work for the both of us. Put you in the driver's seat. Gotta hurry and love. When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. तुमने आओ 1 घंटा सफाई का गाड़ी का इंजन बंद है Driver's seat. Gotta hurry and love. When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. You ride with me, gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Gotta hurry and love. When you ride with me, gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. जहाँ चलावा तहाँ काम नहीं करते मिस्त्री तो पछिए वाला गांड धोला से कॉलेज के लिए पढ़ने वाला
माना बोन जाई भाई रुको तो बोनी इतना टाइम नहीं क्या मतलब नॉर्मल करता बाबू तो सारे कछुआ बोल तो जाम बता बदलवा लो ना भाई तो के जरूरत ये बदलो तो नहीं तो काहे ले बदल ले टाइम को ये कहले ना हम तो कहनी ठीक बा बेकार के बात बतियाओ तले हम तो कहनी ठीक बा ठीक बताओ ये का होता है ठीक बताओ कोने निकलल बा ई तो कबे मिस्त्री होबे ना कोने में निकलल बा देखू ओके बीच के निकलिए तो टेढ़ा नहीं हो बीच के निकली थोड़ी की ले ले रहना लाल बुझाता है रतिया के राजू नहीं के यहाँ मिस्त्री आधा आधा ना हो दुनिया में आधा आधा पकड़ ले बाबू छोड़ दी पकड़ ले रहा क्या कटुआ कटुआ ओरिजिनल वाला हो गए ये गड़िया निकल बा गिट्टी भी है अरे भाई जी है कैसे वाला है ओ वेट करो ए गाना के भैया आप तो नहीं हो सकते मुक्ति को मोर कोई राजा होने कर दिए हां मोबाइल डालो बचा दिए गेड़े के करिया इंजन मोटरसाइकिल में इकट्ठे दुकान के 2200 रुपया बच जा रहा है 1500-1600 रुपया खाली इंजन में कुर्बान है लेना 4000-4500 बनवाए बोल कराना इस वाला इंजन तो नहीं 50 रुपया बोरिंग कराई लगेगा दुकान हां ओकरा आगे पूछे क्यों नहीं हम हां ओकरा आगे पूछे हम खाली लाग लगल बा एगो रबर बस सुविधा दो कह दो किस तो भरे हुए गाड़ी के कछो जाइए गाड़ियों जाइए गाड़ी मालिको जाइए आ तू हो जेबो अल्लाह के तो ठीक है क्योंकि काल घेरा था काल में डरा था जेतना आपका काल में डरा रहा है
बस घर जा रहे हैं ना, तो शाम को तरफ से आ जाइए। जनवा चाकरी है 3-5 को काम करे होना पुजारी अच्छा पैसा कमाला ना, सब बढ़िया कमा देला कोई। रोड देखियो बढ़िया बनावल है जब हमने क्या उनका भाई जो जीवन में नहीं है, नहीं जाने किस लगे रहना कुछ गाला है लफड़ा कर रहा हमरा हमरा नवा के पलानी हुआ तो कोई को पलान नहीं कितना दिन में ना बहुत दिन हो रहे हमको तो कोनो सामान नहीं करो नहीं ये कलाप लगल बा, मैग्नेट लगल बा। मैंने टिकट लगा लाने पर बात ना करो कोई अरे तू सबके तू ही लेके आई जा सबके हाँ सबके कार्यक्रम के चैंपियन तू ही लेके जा सबके सबको हमें काम जाता है नेता बन बजा दियो मूवी लाइव कर रहे हैं। पैसों को मिली नया लगे तो कपड़ों में से एगो दीवार है कपड़ों में से ले ली एगो दीवार दबो अरे पहले डीजल पूछते टीका लगाओ पकड़ता ना नहीं आई ओके पियो वाला वो पकड़ी किर्लोस्कर के सबसे पुरान जाओ गरम होती है हाँ तो इंजन खोलेगा तो क्या गाड़ी है ठंडी में तो गरमाला है कहो ए माता रीति भाई बहुत इनका जाए तो बड़ा सकता है चलो ये आवा कर बाजी का तो ना कहत ना बहुत पियला नहीं मत बिया होई कर बहुत धूमधाम से खाली टेम्पू जाइए सब ओ चलो उन्हें थोड़ा सा वो पूरी पे दबिए जब काम तो उन्हें दाओ अरे ऊपर दाओ ना हाँ बस पहला चरण पार हो गया पहला चरण पार हो गया अभी लेता गाड़िया कसा गए लेके रहल लेके ना वो अब का खा गई है उती हाँ काल हैं ए गाड़ा तू देसी पिया दी यहीं तो मरवाना जी बहुत ही पियले तो देख रहे लोग इनके पे वीडियो भेज दिया यो डारे ना ले लिया रिंग और पिस्टन बाबू पैसा ला तो थोड़े दुआ के नक्का उठाता राज्य जितना तू कमा नहीं जितना कमाते हो उतना रुपये से कम आओ जितना क्या लगा रहे हैं मिस्त्री साहब क्या नाम है इसका ये थोड़ी बोलो खाली रुपया है नीचे को शॉर्ट मार के कोई लाख आदमी कर ले खाली तो अरे कर ले हमारे नाले छोड़ो न हो जाए यूट्यूब पे डालो कम मुझे डाला अगर एक 200 रुपये भी मिले खाली जान जा किशोर चाय कि हमारा लड़का अच्छा जगह बा जैसे पैसा नहीं मांगी है कोई काम कम से कम सीखता बा बर्बादी इधर घर में टूट गया जुड़ता नहीं टूट गया खटा दे बैठा होता नहीं टूट गया
तो दोस्तों फाइनली आज मेरा गाड़ी बन जाएगा। फुल इंजन बन रहा है, आज बनेगा। आज बसंती चलेगी। फुल इंजन का काम हो रहा है ना। गाड़ी के जेवण नाही आहे ते पगडा केले बात हुई ना आ जाए क्रैंक है क्रैंक। jadi ya kalau hati marah kenapa sampai lagi nih dong wow kenapa oh hati ke sebai भैया इंजन का काम हो रहा है, जलवा कम महीना चली जज सफाई हो रहा है। अबे समझा दी बता दीजिए ये 3 तार वीडियो बनाओ तो नहीं अब डाल पे यूट्यूब पे ताकि नहीं तो ताकि फेमस कर दी हम कौन सी तारे को वीडियो बनाओ तो नहीं। $3,000 करे तो कच्ची हुआ गोल मत